आज जो है हम लोग इस सेशन में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया के बारे में डिस्कस करेंगे कि क्या होता है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। देखिए, जैसे जब हम सोते हैं तो हमारे नाक से हवा जो है अंदर जाती है और हमारे सांस की नली से होते हुए फेफड़े में जाती है। ये तो एक कॉमन पैटर्न हो गया कि हम सो रहे हैं चाहे कितनी भी गहरी नींद में हो। तो जब हम सांस लेंगे तो सांस हमारी नाक से अंदर होते हुए सांस की नली से होते हुए फेफड़े में जाएगी। फिर सांस बाहर छोड़ेंगे तो वो सांस की नली से होते हुए नाक से बाहर हो जाएगा। ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया बीमारी में क्या होता है कि जब पेशेंट सोता है तो उसकी जो सांस की नली है उसकी जीभ जो है पीछे चली जाती है, तो जो सांस की नली का रास्ता होता है वो चोक हो जाता है। तो मरीज की सांस जो है कुछ सेकंड के लिए या कुछ देर के लिए रुक जाती है। ठीक है, तो इस जो रुकने की प्रक्रिया है इसको एपनिया कहते हैं। ठीक है, तो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हुआ कि मरीज कोई भी व्यक्ति सो रहा है, किसी भी वजह से उसकी नींद में उसकी सांस रुक गई। वो कितनी देर के लिए रुकी, कैसे हुआ, क्यों होता है, ये एक बीमारी होती है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया। तो आज का जो टॉपिक है हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि इसके क्या लक्षण होते हैं। तो हमने इससे बताया कि इसमें ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में होता क्या है कि आप सोते रहते हैं, अचानक सांस रुक गई, तो ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हुआ। कैसे पहचानेंगे, किसमें हो सकता है? देखिए, खर्राटे तो लगभग मैक्सिमम लोगों को आते हैं और पब्लिक सोचती है कि अच्छा अरे खर्राटा आ रहा है, कोई बात नहीं। खर्राटे ज़रूरत से ज़्यादा आना ये अच्छी बात नहीं है। तो अगर जो लोग, मान लीजिए आप कमरे में हैं, 4 लोगों का परिवार है, एक कमरे में 2 लोग सोए हैं या 3 लोग सोए हैं, आप ट्रेन में सफ़र कर रहे हैं, बस में सफ़र कर रहे हैं, आप किसी मीटिंग में बैठे हैं, तो आप को तो कोई डिस्टर्बेंस नहीं है, लेकिन जो आपके बगल में बैठा है, मान लीजिए रात में कोई सो रहा है आपके कमरे में, तो वो सो नहीं पाएगा। आप तो खर्राटा बजाते हुए सोते हैं, आपके बगल में उस कमरे में जो मौजूद है उसको लगता है कि अरे इनकी कोई एक्टिविटी एबनॉर्मल है, जैसे अजीब सी आवाज़ निकालना है, कभी नाक से आ रहा है, कभी मुंह से आ रहा है, कभी लग रहा है अजीब सी सांस ले रहे हैं। तो जो बगल वाला वो डर जाता है कि क्या हो गया इनको। कभी कभी जैसे आप सो रहे हो, उठ के अचानक बैठ गए, थोड़ा पानी पिए, टॉयलेट गए, फिर आप आके आराम से सो जाते हो, तो आपको लगता है कुछ नहीं है, लेकिन ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का लक्षण है कि हमारी नींद जो है बार बार ब्रेक हो रही है। हमको खर्राटे अगर एक मात्रा से ज़्यादा आ रहा है तो वो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का पहला सिम्टम है, पहला लक्षण है। अब उसके बाद कॉमन सेंस की बात है, अगर कोई व्यक्ति रात में अगर नहीं सो पाया तो सुबह उठेगा तो फ्रेश नहीं रहेगा, सिर दर्द होगा, थकावट होगी, कहीं काम करने जा रहे हैं, काम में मन नहीं लग रहा है, बैठे बैठे झूल रहे हैं, सो रहे हैं, कोई अखबार पढ़ रहे हैं, पता चला सो गए, कहीं गाड़ी चला रहे हैं, गाड़ी चलाते चलाते नींद आ गई। गाड़ी चलाते समय अगर नींद आ रही, इट इज़ वेरी डेंजरस। अगर कोई भी मोटा इंसान या जिसको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है, अगर वो गाड़ी चलाते समय उसको नींद आ रही है, उसको एकदम अलर्ट होना चाहिए कि भैया हमारे वजह से हमको भी खतरा है और हमारे परिवार को भी है। इसके बाद जो है ये मोटी मोटी चीज़ हुई कि नाइट का तो डिस्टर्बेंस हुआ ही, डे टाइम एक्टिविटी यानी दिन में किसी भी व्यक्ति का अगर कोई काम सफ़र हो रहा है तो तभी सफ़र होता है। देखिए, जैसे शादी ब्याह में आदमी काम में उलझा हुआ है, रात भर नहीं सो पाया, दिन में सोता है, उसी तरह से ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया में होता है कि मरीज सोता है लेकिन उसकी नींद नहीं पूरी हो पाती है, फिर वो दिन में उसको कंपनसेट करता है। तो मान लीजिए वो कोई काम कर रहा है, कहीं मीटिंग में बैठे हैं, कहीं ऑफिस में बैठे हैं,
आपके अगल बगल में 4 लोग बैठे हुए हैं, आप सो गए। आप किसी क्लास में बैठे हो या कहीं कोई मीटिंग अटेंड कर रहे हो, बैठे-बैठे सो गए। आप मान लीजिए कहीं टीवी देख रहे हैं, बैठे-बैठे आपको झपकी आ गई। तो ये छोटी-छोटी चीज़ें जो है आपकी लाइफ में अगर होती हैं, तो आपको अलर्ट होना चाहिए कि मे बी हमको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है। और जैसे कोई हाई ब्लड प्रेशर का मरीज है, मान लीजिए 80-90 किलो वजन है, ज़्यादा मोटे हैं, ब्लड प्रेशर की 2-2 3-3 दवाइयाँ चल रही हैं, तब भी बीपी नहीं कंट्रोल हो रहा है, ज़्यादा दवाइयों का सेवन करना पड़ रहा है, तो ऐसे मरीज को भी ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है। तो ये मोटा-मोटा हुआ कि भाई हम कैसे पहचानेंगे? तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ कि अगर हमें खर्राटे ज़्यादा आ रहे हैं, उसकी वजह से हमको रात में उठना पड़ रहा है, हमारे अगल-बगल वाला व्यक्ति सो नहीं पा रहा है, तो आप 100 में 99% मान के चलिए कि हमको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है, कि भाई हमको ऐसी बीमारी है जिसमें हमारी नींद कंप्लीट नहीं हो पाती। अब उसके बाद हम लोग आते हैं कि किन लोगों में ये हो सकता है। ये सबको तो नहीं हो सकता ना। तो ऐसे लोग जो ज़्यादा मोटे हैं, मोटापा ज़्यादा है, जिनकी गर्दन का साइज छोटा है और गर्दन मोटी है, ठीक है, यानी नेक कॉलर साइज जिनका ज़्यादा मोटा है और मोटे हैं और गर्दन भी मोटी है और छोटी है, उनमें जो है ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की संभावना ज़्यादा होती है। अब जैसे नाक, मान लीजिए किसी का नाक जाम होता हो बार बार, गले में टांसिल है, गले में बढ़ा हुआ है, किसी का मंडविल है, जो ठुड्डी है वो छोटी है, ठीक है, तो ये चीज़ें इन ऐसे लोगों में ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है। तो इसमें सबसे 2 इम्पॉर्टेंट चीज़ हुई कि मोटा इंसान, चाहे वो लेडीज़ हो, चाहे जेंट्स हो, बच्चा हो, अगर वो मोटा है और उसकी गर्दन की साइज छोटी है और मोटी है, तो उनमें ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। अब हम लोग ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया नामक बीमारी से होने वाले खतरे के बारे में बात करेंगे कि क्या हमें खतरा हो सकता है। देखिए, जो गंभीर मरीज है, सबसे खराब चीज़ उसमें एक हो सकती है कि सोते सोते रात में हृदय गति का रुक जाना, इस साइलेंट डेथ जिसको कहते हैं, भैया सो रहे थे, सोते ही रह गए। ये सबसे मतलब दुखद चीज़ होती है। दूसरी चीज़, हार्ट की बीमारियों की संभावनाओं का बढ़ना। तीसरा चीज़, अगर दिन में हमारा काम जो है बाधित हो रहा है, मान लीजिए हम गाड़ी चला रहे हैं, बाइक चला रहे हैं, मोटरसाइकिल चला रहे हैं, कार चला रहे हैं, बस चला रहे हैं, कोई भी चीज़ चला रहे हैं, ड्राइविंग कर रहे हैं, और अगर हमें सीवियर ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया, तो हमें गाड़ी नहीं चलाना चाहिए और हमें अपनी जांच जरूर करानी चाहिए कि भैया हमें कहीं ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया तो नहीं है। तो 3 खतरे की बात हुई कि भैया कार्डियक प्रॉब्लम बढ़ती है, नंबर 2 एक्सीडेंट की संभावना ज़्यादा, और नंबर 3 अगर कोई मोटा इंसान जो ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का पेशेंट है, उसका कोई ऑपरेशन होगा। सभी लोग जानते हैं कि ऑपरेशन बेहोशी में होता है, बेहोशी की दवाइयाँ दी जाती हैं, तो ऐसे लोगों में बेहोशी की दवाइयों का साइड इफ़ेक्ट होने का डर बहुत ज़्यादा होता है कि बेहोशी की दवाइयाँ दी गई और उठ नहीं पाया इंसान। तो ये भी एक बहुत बड़ा जो है रिस्क होता है कि ज़्यादा मोटे लोगों में जिनको ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है या हो सकता है, उनको ऑपरेशन के दौरान जो बेहोशी की दवाइयाँ हैं, उनसे भी उनको रिस्क हो सकता है। तो ये मोटे मोटे खतरे की बात हो गई। अब बात आती है कि भाई इसकी जांच कैसे होती है। हमने तो आपको लक्षण बताया कि ये लक्षण हो सकता है, तो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो होती है स्लीप स्टडी, मतलब सोने की जांच। हम सो रहे हैं, हमारी जांच होगी सोते समय,
तभी पता लगेगा। हर इंसान रात में सोता है, रात में आपको सोना होगा एक कमरे में, मशीन लगी रहेगी, उसमें इलेक्ट्रोड्स रहते हैं और ये पूरी जो मशीन है रात भर पूरी लगी रहती है। इसमें 4 चीज़ें देखी जाती हैं और इसको पॉलीसोम्नोग्राफी कहते हैं। देखिए, जैसे इसमें हार्ट भी आपका चेकअप होता रहेगा, आपके ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी रह रही है पूरी रात में, ये जो हम सांस अंदर ले रहे हैं वो फेफड़े से हमारे ऑक्सीजन जो है हमारे ब्लड में जा रहा है छन करके। तो पूरी रात हमारे ब्लड में ऑक्सीजन की मात्रा कितनी है, हमारी हृदय की गति कैसी चल रही है, हमारे मस्तिष्क का, ब्रेन का वेव का रिकॉर्डिंग होता है, कैसा कितना एक्टिव है, हमारे आँखों का मूवमेंट का रिकॉर्डिंग होता है, हमारे हाथ का, पैर का, इसमें इलेक्ट्रोड्स लगे रहते हैं, तो इसकी क्या एक्टिविटी हो रही है। देखिए, तो ये सारी चीज़ें जो है पूरी रिकॉर्ड की जाती है और जब मरीज फिर सो के उठता है तो ये सारे हटा दिए जाते हैं। फिर इसकी रिपोर्ट निकलती है कि आपका कौन सा स्टेज है। 3 तरह के इसमें स्टेज होते हैं, माइल्ड, मॉडरेट, सीवियर, यानी हल्का, बीच का और गंभीर, और हर स्टेज का इलाज अलग होता है। तो सिंगल टेस्ट जो है पॉलीसोम्नोग्राफी, स्लीप स्टडी जिसको कहते हैं, वही बता सकता है कि हमारे ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया की गंभीरता कितनी है। और ये टेस्ट जो है कान्हा हेल्थ केयर सेंटर बरगदवा चौराहा हमारे हॉस्पिटल में उपलब्ध है, बहुत सस्ते दर पे उपलब्ध है। और यही एक टेस्ट है जो कंफर्म कर देगा कि हमको कैसा ट्रीटमेंट चाहिए। ठीक है, अब बात आती है भाई कि इसका उपचार क्या है। जांच के बारे में मैंने बता दिया कि भाई स्लीप स्टडी है, कंफर्म हो जाएगा कौन सी स्टेज है। अब बात आ गई उपचार की। तो हमने जैसा शुरू में बताया कि मोटे लोगों में समस्या है, अगर व्यक्ति विशेष का मोटापा ज़्यादा है तो उसको अपना मोटापा कम करना पड़ेगा, यानी वेट रिडक्शन इज द ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस। तो वेट रिडक्शन जैसे भी आपको कम करना, वजन कम करना है, मान लो आप 100 किलो के हो तो आपको वजन तो कम करना ही पड़ेगा। उसके बाद दूसरी चीज, जैसे मान लीजिए अभी आपके घर में कोई ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का पेशेंट है, आप उसके कमरे में, आपके कमरे में है, आपको सोना है, आप सो रहे हो, आपको लग रहा है कि हम डिस्टर्ब हो रहे हैं, तो आप मरीज को पोजीशन चेंज करा दीजिए, करवट बदलवा दीजिए, थोड़ा सा हिला दीजिए, वो जग जाएगा, फिर उसके खर्राटे कम हो जाएंगे, वो भी चैन की नींद सोएगा और आप भी सोएंगे। अगर किसी की नाक बार बार जाम हो रही है तो आप जैसे नेजल डिकंजेस्टेंट दवाइयाँ आती हैं नाक में डाल सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं कि जैसे एक नाक से खींचा, रोका और दूसरी नाक से इधर से खींचा, रोका, और इसके बाद नेजल डिकंजेस्टेंट दवाइयाँ आती हैं उसको डाल सकते हैं। जो टांसिल के मरीज हैं, जिनका टांसिल बार बार बढ़ जाता है और इतना बढ़ जाता है कि उससे सांस की नली पे इफेक्ट पड़े, तो उसको भी आप जैसे टांसिल के जो हैं ईएनटी के डॉक्टर, उनसे आप सलाह ले सकते हैं। तो मोटा मोटा ये हुआ कि जिस भी वजह से हमारी सांस की नली चोक हो रही है, उसका पाइप जाम हो रहा है, ठीक है, तो उसको हमको करेक्ट करना है। जैसे मोटापा है, अब कोई जिसकी ये पूरा गर्दन साइड मोटी है तो सांस की नली पे प्रेशर पड़ेगा, तो उसको मोटापा कम करना है। तो ये सारी चीज़ें हुई। और फिर जैसे जो गंभीर मरीज है, जिनका मतलब सारा काम जो है बाधित हो रहा है, डे टाइम स्लिपनेस हो रही, दिन में बैठे बैठे सो रहे हैं, कोई काम ही नहीं कर पा रहे, पता चला गाड़ी है चला भी नहीं पा रहे, कहीं इमरजेंसी है जा ही नहीं सकते, कुछ कर ही नहीं सकते, हिल ही नहीं सकते। आप मान लो 100 किलो के ऊपर के हो, आपको 4 लोग उठाने बैठाने वाले चाहिए। तो ऐसे मरीज के लिए, जो गंभीर मरीज है, उनके लिए एक मशीन आती है जिसको सीपैप कहते हैं, और वो फेस मास्क लगा रहता है, मरीज
लगा करके सोता है, उसमें प्रेशर सेट किया जाता है, उतने प्रेशर से हवा अंदर जाती है और सांस की नली को खोल के रखती है, जिससे मरीज जो है कंफर्टेबल चैन की नींद सोता है और उससे उसका जीवन भी सुगम रहता है, उसकी दिनचर्या जो है अच्छी रहती है। तो एक मशीन जो है इसमें सीपैप आती है और वही जो है गंभीर मरीजों के लिए सबसे मतलब दैट इज ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस। तो मोटा मोटा अगर मैं समराइज करूंगा तो ऑब्स्ट्रक्टिव, अगर आपको खर्राटे आ रहे हैं तो इसको लाइटली न लें। अगर आपके खर्राटे की वजह से आपके घर में आपके बेड पार्टनर हुआ, आपके घर में और भी मेंबर्स का डिस्टरबेंस होता है, तो आप इसको समझें कि ये एक बीमारी हो सकती है, ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया हो सकता है और इससे हमें ये नुकसान हो सकते हैं। हमें इसकी जांच करानी चाहिए और इसका समुचित इलाज करना चाहिए। उम्मीद है कि मैं आपको सारी चीज़ें समझाने में सफल होऊंगा और इसको आप सीरियसली लें। अगर किसी के साथ में ऐसी प्रॉब्लम हो तो उसको शेयर करें, उसको जांच कराएं और उसका लाभ उठाएं। धन्यवाद।